देखिए दोस्तों, एक क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये। ए सीनियर सिटीजन bought an old typewriter for rupees 1800 and spent rupees 400 on its repair. He sold it for rupees 2640. What is his profit percentage? ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन है। एक सीनियर सिटीजन है जो ओल्ड टाइपराइटर को खरीदता है 1800 रुपये में और उस पर 400 रुपये और अन्य खर्चा कर देता है रिपेयर कराने के लिए, और उसको फिर 2640 में बेचता है। तो प्रॉफिट परसेंट बताइए। बिल्कुल सिंपल से 2200 रुपया कुल लागत है, 440 रुपये का फायदा हो गया। ठीक है, क्योंकि 2640 में बेच रही है तो 2200 पर हमें निकालना है, क्योंकि 2200 ये कॉस्ट प्राइस हो गया आपका। तो 2200 आपका कॉस्ट प्राइस हो गया। 00 ये कैंसिल हो गया, 22 दूना 44 यानी 20% का आपका क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। थैंक यू।